फिर से स्वागत है। ये है PMV EaS-E जो आज इंडियन मार्केट में अनवील हुई है। PMV यानी कि पर्सनल मोबिलिटी व्हीकल, और ये छोटी सी गाड़ी आज अनवील हुई है। इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 4.79 लाख। एक शोरूम बेस मॉडल के लिए इसकी डिलीवरीज नेक्स्ट ईयर स्टार्ट होगी। ये है इसका एक क्लोज लुक। PMV का लोगो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको LED स्ट्रिप्स मिल जाती है, यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाती है इसकी जो सर्कुलर शेप में है। इसमें आपको DRL और प्रोजेक्टर्स मिल जाते हैं, और इसके जो डायमेंशन है थोड़े अजीब से। ये गाड़ी में आपको छोटे से टायर्स मिल जाते हैं ऑल्टो के साइज के, और ये जो मिरर है वो आपको पोलो वेंटो रैपिड की डिजाइन वाला मिरर मिल जाता है। तो हाँ, यहाँ पे काफी सारे पार्ट्स है ये गाड़ी में जो दूसरी कार से बोरो किए गए हैं। ये गाड़ी का इंटीरियर आप देख लीजिए। यहाँ पे आपको ये स्क्रीन मिल जाती है, एंड्रॉइड बेस्ड टैबलेट है जो इंफोटेनमेंट का काम करता है, और यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है जिसमें आपको कई सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, बैटरी की रेंज और ये सब चीजें मिल जाती है। और ये है ये गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील जो आपको याद दिलाएगा होंडा सिटी 4th जनरेशन की स्टीयरिंग व्हील की। वही सेम स्टीयरिंग व्हील है, सिर्फ होंडा का लोगो रिप्लेस किया गया है। और यहाँ पे आपको जो क्रूज कंट्रोल बटन है बेसिकली उससे प्लस माइनस बटन से गाड़ी एक्सेलरेट और डिसलरेट करती है। इसमें आपको फीट फ्री मोड मिल जाता है, तो ये गाड़ी में क्रूज कंट्रोल आपको नहीं मिलता। ये है ये गाड़ी की सीट। आप मुझे बताइए ये कौन सी गाड़ी से बोरो की गई है इसकी सीट, और मैं वेट करूंगा आपके कमेंट्स के लिए। फिट एंड फिनिश थोड़ी और बेटर हो सकती थी, कैबिन में काफी सारे रफ एजेस है, लेकिन ये एक प्रोटोटाइप है, फाइनल प्रोडक्शन मॉडल नहीं है। हैंडब्रेक आपको यहाँ पे लेफ्ट में मिल जाती है, और ये गाड़ी का डोर पैड आप देख सकते हैं। काफी बेसिक लेआउट है कैबिन में, और काफी सारे जो मटेरियल से कंपोनेंट्स वो थोड़े फ्लिमजी फील होते हैं, तो थोड़ी और बेटर क्वालिटी एक्सपेक्टेड है लेटर ऑन। ये है गाड़ी की रियर सीट। यहाँ पे दो लोग बैठ सकते हैं, और ये जो हेडरेस्ट काफी वाइड है क्योंकि दो हेडरेस्ट को ज्वाइन करके बनाया गया है। स्पेस आपको इसमें डिसेंट मिलती है लेग रूम, और गाड़ी काफी टॉल है, साइज में टॉल है और नैरो है। इसके जो डोर्स है वो ठीक से कभी कभी बंद नहीं होते, और क्योंकि गाड़ी के डोर्स काफी ज्यादा लाइट है, और ये जो डोर्स है वो मारुति रेड्स की डिजाइन से मतलब थोड़ा रिलेट आप कर पाओगे उसको। तो ये नी रूम आप यहाँ पे देख सकते हैं। स्पेस इसमें डिसेंट है, और अगर हम सेफ्टी की बात करें, ये आप हेडरेस्ट देख सकते हैं काफी वाइड है। तो जहां तक सेफ्टी की बात होती है इसमें आपको सिंगल एयरबैग मिल जाता है, और बस वही सीट बेल्ट आपको मिल जाता है। आगे के सिर्फ ड्राइवर के लिए आपको सीट बेल्ट मिलता है, लेकिन ऑब्वियसली पीछे के पैसेंजर्स के लिए भी आपको मिल जाएगा। पीछे से आप देख लीजिए, गाड़ी थोड़ी आपको अटपटी लगेगी, लेकिन हाँ मतलब आई कैची डिजाइन है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको छोटी सी बूट मिल जाती है। बेसिकली बूट तो नहीं, स्टोरेज स्पेस इसको कह सकते हैं। यहाँ पे आपको टेल लाइट्स मिल जाती है जिसके ऊपर थोड़ी स्टिकरिंग की गई है, और EaS-E की बैजिंग मिल जाती है। ये जो है ये बेसिकली प्रोजेक्टर लाइट है, लेकिन ये रिवर्स लाइट का काम करते हैं, जो आप बाकी सब गाड़ियों में देखते हैं आफ्टर मार्केट लोग लगवाते हैं, वो है ये चीज। तो इसमें आपको कितना पावर मिलता है? इसमें आपको मिलता है करीबन 13 हॉर्स पावर और 50 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। और ये गाड़ी 3 वेरिएंट में अवेलेबल होगी। लोएस्ट वेरिएंट में 120 की रेंज आपको मिलेगी, मिड वेरिएंट में 160 की रेंज मिलेगी, टॉप वेरिएंट में 200 की क्लेम्ड रेंज मिलेगी। ये गाड़ी की बुकिंग ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं। इसका स्टार्ट स्टॉप बटन देख लीजिए। ये सब कई सारे पार्ट्स होंडा से शेयर किए गए, कई सारे पार्ट्स मारुति से भी शेयर किए गए हैं, तो मतलब ये सब है, आपको थोड़ा शेयरिंग मिल जाएगा यहाँ पे। तो ये गाड़ी की बुकिंग स्टार्ट हो गई कंपनी की वेबसाइट पे, और ये जो स्टार्टिंग की प्राइस है वो सिर्फ फर्स्ट 10,000 कस्टमर्स के लिए वैलिड है। उसके बाद प्राइस थोड़ी बढ़ जाएगी। कंपनी ने दावा किया है कि 6,000 बुकिंग्स उनको ऑलरेडी मिल चुके हैं। ये गाड़ी का प्रोडक्शन मिड 2023 में स्टार्ट होगा, उसकी डिलीवरी तभी स्टार्ट होगी। तो कैसी लगी आपको PMV EaS-E? बताए मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में।